हेलो दोस्तों। सर्दियों का मौसम आते ही कई तरह की स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां, बीमारियां आने लगती हैं। ठंड के दिनों में सर्दी, जुकाम और खांसी होना दोस्तों आम बात है। और वहीं स्किन भी बेहद ड्राई हो जाती है, सूखी हो जाती है। सर्दी जुकाम के साथ ही स्किन के लिए बेहद फायदेमंद होता है गर्म पानी का भाप लेना दोस्तों। सर्दियों में सप्ताह में 3 से 4 बार भाप लेना चाहिए दोस्तों, जिससे आप सर्दी जुकाम जैसी अपनी समस्याओं से, बीमारियों से बचे रहोगे। अब भाप लेने के फायदे क्या होते हैं दोस्तों? गर्म पानी का भाप लेते ही तो नाक और गले में जो फेफड़ों के अंदर बलगम कफ जमा है वो बाहर निकल जाता है। सर्दी खांसी में आराम महसूस होता है। गले में जमा कफ बाहर निकल जाता है। बंद नाक खुल जाती है। सांस लेने में हो रही दिक्कत भी खत्म हो जाती है। ब्लड का सर्कुलेशन नॉर्मल हो जाता है। स्किन पोर्स, जैसे स्किन के हम छेद कहते हैं ना दोस्तों, वो खुल जाते हैं। फेस पर जमी गंदगी बाहर निकल जाती है, जिससे चेहरे पर आपका जो फेस है उस पर नेचुरल ग्लो आ जाता है। भाप लेने से शरीर में बैक्टीरिया और कीटाणुओं के खिलाफ कार्रवाई करने में मजबूत प्रतिरोधक डब्ल्यूबीसी, वाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं, डब्ल्यूबीसी का उत्पादन होता है, वो इंक्रीज होते हैं और इम्यूनिटी भी अच्छी होती है। तो दोस्तों, भाप लेने का, स्टीम लेने का सही और सुरक्षित तरीका है क्या? एक बड़े बर्तन में पानी लेकर उसे गर्म करना, और पानी जब आपका उबलने लग जाए उसको गैस से नीचे उतार लेना और उसमें पुदीने की पत्तियां डाल लेना। अब एक सूती तौलिया लेकर अपने सिर के ऊपर से ढककर जो नाक है, जो पतीला है, उसके भाप के ऊपर रखो और लंबा लंबा सांस लो और लंबा लंबा छोड़ो। 3 से 5 मिनट तक यह क्रिया करो। फिर कुछ समय बाद चेहरे को बाहर निकाल लो और फिर कुछ समय 3 से 5 मिनट तक यह क्रिया करो, जिससे आपको सर्दी खांसी नजले में आपको बहुत आराम मिलेगा दोस्तों। यह वीडियो आपको अच्छी लगी, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। धन्यवाद दोस्तों।